जरूरी नहीं हर खांसी दवा ही हो मांगती, कुछ थोड़ा आराम और घरेलू इलाज से भी है भागती। 1 चम्मच शहद देना 1 साल से ऊपर बच्चों को जरूर, ये देगा खांसी से आराम और गले को सुकून भरपूर। पिलाना गुनगुना पानी और भाप की सांस, गले और नाक में होगा राहत का एहसास। सोते समय दे हल्दी वाला दूध और साथ में च्यवनप्राश, सुबह तक करेगा ये खांसी जुकाम को साफ। सीने और पीठ पर तेल ही हो अगर मालिश, तो सर्दी बैग पैक करके भाग जाएगी वापस। ऐसी काम की बातें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।